दोस्तों, अगर आप भी परेशान हैं सर्दी और जुखाम से या आपके छाती में कफ जम गया है तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखना। ये जो नुस्खा है, अगर आपके बहुत ज़्यादा जुखाम हो गया है यानी कि कोल्ड हो गया है, दोस्तों मैं आपको बताती हूँ कि एक बार इस नुस्खे को ले लेंगे तो एक बार में ही आपको आराम मिलेगा। कितना भी पुराना आपका सर्दी जुखाम हो यानी कि कफ जम गया हो तो उसको ये पिघला करके बाहर निकाल देगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही साथ बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस करें। तो नुस्खा तैयार करने के लिए आपको करना क्या है, आपको एक पैन लेना है यानी कि भगोना लेना है और इसमें आपको डालना है 1 गिलास पानी। दोस्तों मैं आपको बता दूं, कितना भी पुराना आपको जुखाम हो, सर्दी हो या फिर आपके खांसी हो, इस नुस्खे को बस ट्राई करना और इसका रिजल्ट आपको 100% मिलेगा। तो इसलिए आप यूज जरूर करें। अब इस भगोने में हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन। और दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं जो अजवाइन की तासीर होती है वो थोड़ी सी गर्म होती है, तो इसलिए आपको मात्र आधा छोटा चम्मच अजवाइन लेना है। और यहाँ पे मैं दूसरी सामग्री ले रही हूँ 4 से 5 काली मिर्च। 4 से 5 काली मिर्च को आपको क्या करना है, कूट करके इसमें डाल देना है। काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर। तो यहाँ पे मैंने 4 से 5 काली मिर्च को अच्छे से कूट करके इसमें डाल दिया है। अब तीसरी सामग्री आपको डालना है दालचीनी की 1 लकड़ी। एक छोटी सी लकड़ी आप दालचीनी की ले लीजिए। और अब इसके बाद में 3 से 4 आपको इसमें डालना है लौंग। लौंग आपको फूल वाली डालनी है। जितनी भी सामग्री मैं आपको बता रही हूँ ये पूरी सामग्री आप देखना, इसका क्वांटिटी देखना, उस हिसाब से आप इसमें डालें। अब इसके बाद में यहाँ पर मैंने डाल दिया है 2 हरी इलायची। 2 हरी इलायची लेना है, छोटी इलायची लेना है और उसको कूट करके इसमें डाल देना है। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे 2 इंच का अदरक का टुकड़ा, ठीक है ना, 2 इंच अदरक का टुकड़ा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस काढ़े को आप पहली बार ही यूज करेंगे, आपको तुरंत फ़ायदा मिलेगा। अब इसके बाद में यहाँ मैंने डाला है बिल्कुल 1/4 चम्मच काला नमक। काला नमक क्यों, अगर आपके खांसी वगैरह है तो उसको ये सही करने में बहुत तेज़ी से मदद करता है और साथ ही साथ कफ को पिघलाने में भी काम करता है। अब इसके बाद में यहाँ में डाल दिया है आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर इसमें मैंने डाल दिया है। हल्दी पाउडर क्या होता है, एंटीबायोटिक होता है और एंटी फंगल होता है, ठीक है ना। ये आपकी बॉडी में किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन को नहीं होने देगा। जो जुखाम हो जाता है सर्दी की वजह से या इन्फेक्शन की वजह से, तो ये भी ये सही करेगा। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा गुड़ की डली, थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है। अगर आप चम्मच से नापेंगे तो आप मात्र आधा चम्मच आपको इसमें गुड़ डालना है। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, इस भगोने को हम रखेंगे गैस पर उबालने के लिए यानी कि काढ़ा बनाने के लिए। तो चलिए इसको हम रखेंगे गैस पर और इसमें हम उबाल आने देंगे। दोस्तों बहुत बेहतरीन काढ़ा है, जब आप इसे ट्राई करेंगे तो आपको इसका रिजल्ट खुद ब खुद दिखेगा। बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे कि मैम कुछ कफ के लिए, कोल्ड के लिए बताइए, जुखाम खांसी के लिए कुछ बताइए। तो दोस्तों आपको चाहे खांसी हो रही हो या फिर आपके कफ है यानी कि कोल्ड हो गया है यानी कि सर्दी जुखाम हो गया है, आप ये काढ़ा यूज करिए। मैं आपको बता दूं, यहाँ तक कि अगर आपको बुखार भी है, क्योंकि जुखाम की वजह से बुखार भी आ जाता है, तो आप इसी काढ़े को यूज करिए। मैं आपसे जो बोल रही हूँ ये 101% उसका काम करता है। आप ट्राई करके देख लेना, ये मेरा वादा है यानी कि मेरी गारंटी है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसमें एक उबाल आने देंगे और उसके बाद में हम गैस का जो फ्लेम है, गैस की आंच है, इसको बिल्कुल धीमा कर देंगे और धीमी आंच पर इसको हम करीबन 5 मिनट के लिए पकाएंगे। क्यों पकाएंगे, क्योंकि इसमें जो भी सामग्री यहाँ पे डाली है इसमें भगोने में, उसकी सारा अर्क हमें इस पानी में मिल सके यानी कि इस काढ़े में मिल सके। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जुखाम खांसी के लिए, सर्दी के लिए, कोल्ड के लिए आप कोई भी अंग्रेजी दवाइयाँ ना लें, क्योंकि उससे क्या होता है, आपका जो कफ है छाती में जम जाता है और फिर वहीं पर सूख जाता है। और ये जो काढ़ा है ये क्या करेगा, कफ को पिघला करके बाहर निकाल देगा। और कितना भी पुराना आपके जुखाम हो, खांसी हो या फिर सिर्फ कोल्ड हो गया है, यानी कि कहने का मतलब है सर्दी जुखाम है सिर्फ, तो भी ये काढ़ा बहुत बेहतरीन तरीके से काम करता है। तो अब आप देख सकते हैं ये जो काढ़ा है बनकर के बिल्कुल तैयार हो चुका है।
अब आप पूछेंगे कि ये काढ़ा बहुत ज़्यादा गर्म है, तो दोस्तों मेरा जवाब यही होगा कि ये काढ़ा बिल्कुल भी गर्म नहीं है, क्योंकि इसमें मैंने क्या यूज किया है, हरी छोटी इलायची। और हरी छोटी इलायची की जो तासीर होती है वो थोड़ी सी ठंडी होती है, तो वो इस काढ़े को मैनेज करेगी। तो इसलिए मैं आपको बता दूं, इस नुस्खे को आप ट्राई करना बिल्कुल बेधड़क होकर के, आप देखना पूरा आराम मिलेगा आपको। एक बार ही इस काढ़े को लेंगे, आपको तुरंत इसका रिजल्ट दिखेगा। और बस आपको क्या करना है, ये इतना सा काढ़ा पूरा आपको एक बार में पीना है। यहाँ पे आपने देखा होगा मैंने भगोने में 1 गिलास पानी यूज किया था, और मैंने इस काढ़े को तब तक पकाया है जब तक ये काढ़ा आधा गिलास रह गया है। अब आप देख सकते हैं आधा छोटा गिलास पानी ये रह गया है, तो आपको इतनी देर तक काढ़ा पकाना है। अब इस गिलास के पानी को यानी इस काढ़े को आपको एक बार में ही ख़त्म करना है। एक बार में आप इस काढ़े को पी लीजिए, आपको देन देयर 5 मिनट में आराम मिलेगा 101%। आप किसी छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो इसमें से 1 स्पून यानी कि 1 चम्मच बच्चे को दे सकते हैं। सुबह दोपहर शाम 3 टाइम इसमें से 1-1 चम्मच दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें मैंने गुड़ भी यूज किया है, तो ये तीखा भी नहीं लगेगा। तो इस तरीके से आप लगातार इस काढ़े को 3 दिन तक पी लीजिए, आपका सर्दी जुकाम कफ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। अगर आपकी खांसी भी है तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। अगर आपके छाती में कफ जम गया है तो वो भी पिघल करके बाहर आ जाएगा, ठीक है ना। 3 दिन मैंने इसलिए बोला है, आराम तो आपको पहले दिन से ही मिलेगा, लेकिन सर्दी जुकाम का पूरा जड़ से ख़त्म करने के लिए, इस इन्फेक्शन को जड़ से ख़त्म करने के लिए आपको 3 दिन तक इस काढ़े को लेना है। एक टाइम पूरे दिन में आपको इस काढ़े को एक बार लेना है। आप इसे नाश्ते के बाद में कुछ खा लें और उसके बाद में इस काढ़े को किसी भी टाइम पर ले सकते हैं, चाहे नाश्ते के बाद में या दोपहर में खाने के बाद में, किसी भी दिन भर में किसी भी टाइम पर आप इस काढ़े को लीजिएगा। आप देखना आपको 101% फ़ायदा मिलेगा इस काढ़े से। और अब आपको क्या करना है, इस काढ़े को कैसे पीना है, यानी कि गुनगुना पीना है या फिर ठंडा? नहीं दोस्तों, ये इसको आपको पीना है गुनगुना, यानी कि गरम गरम, हल्का ज़्यादा गरम, यानी कि गुनगुने से थोड़ा ज़्यादा गरम आपको इस काढ़े का सेवन करना है। आपको इसे धीरे धीरे सिप सिप करके पीना है, और इसके आधे घंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है, ठीक है ना। आप चाहे तो थोड़ा सा गुनगुना पानी पी सकते हैं, लेकिन इसके बाद में आपको कुछ भी नहीं खाना है। आप देखना 101% आप पहली बार ही इस काढ़े को लेंगे, आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा। आपकी सर्दी जुकाम खांसी आपकी बिल्कुल अच्छी हो जाएगी। अगर आपके बुखार भी, जुकाम की वजह से अगर आपके बुखार है तो वो भी आपका सही हो जाएगा। तो इस नुस्खे को आप ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना, ताकि मुझे पता चले आपको फ़ायदा मिला या नहीं मिला है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये आजमाया हुआ नुस्खा है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें दोस्तों।